हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित। आज मेरे हाथ में है कटिंग टूल और हमारे इस फार्म पे लगा हुआ है सरसों और मटर। आज हम मटर के पत्तों का प्रूनिंग कर रहे हैं खाने के लिए। और मटर के पत्ते की प्रूनिंग ये इस हिसाब से होती है, ये ऐसे, बस इतना इजी है। इसको हाथ से भी तोड़ा जा सकता है, लेकिन इसको कच्चा खाने का मज़ा ही अलग है। इसी तरह हमारे वीडियो पे और जुड़े रहिए। अब हम इसमें करने जा रहे हैं पूरा फ्रूटिंग, और आप देखिएगा इसको, आपको बहुत मज़ा आएगा। बाकी ये है कच्चा पत्ता।